જોઈ રહ્યા છો ગુજરાતની નંબર 1 ન્યૂઝ ચેનલ ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી આપની સાથે હું પ્રથા અને સમાચારમાં હવે આગળ નજર મોર્નિંગ 100 પર નવા વર્ષે સૂર્યના પ્રથમ કિરણ સાથે સૂર્ય નમસ્કાર સમગ્ર ગુજરાતમાં રાજ્ય યોગ બોર્ડનું સૂર્ય નમસ્કાર અભિયાન મોડી રાતે સીએમ રાજ્ય કક્ષાના કાર્યક્રમમાં હાજર રહ્યા રાજ્યમાં 108 સ્થળે સૂર્ય નમસ્કાર કાર્યક્રમનું આયોજન 2500 લોકોની હાજરીમાં મોટેરામાં અભિયાન મોડી રાતે સીએમ રાજ્ય કક્ષાના કાર્યક્રમમાં હાજર રહ્યા રાજ્યમાં 108 સ્થળોએ સૂર્ય નમસ્કાર કાર્યક્રમનું આયોજન વર્ષના અંતિમ દિવસે રાજ્યમાં જશ્નનો માહોલ યુવાનોએ નવા વર્ષે 2024નું ધમાકેદાર સ્વાગત કર્યું રાજકોટ અમદાવાદ અને સુરત સહિત અનેક શહેરોમાં ઉત્સાહનો માહોલ મોડી રાત સુધી યુવાનોએ ડીજે સાથે પાર્ટીની મજા માણી ન્યુઝીલેન્ડના ઓકલેન્ડમાં વર્ષ 2024નું ભવ્ય સ્વાગત કરાયું આતશબાજી સાથે નવા વર્ષના આગમનનું જશ્ન મનાવ્યું ન્યુઝીલેન્ડના ઓકલેન્ડમાં સૌપ્રથમ થાય છે નવા વર્ષની ઉજવણી 2024નું ભવ્ય સ્વાગત કરાયું આતશબાજી સાથે નવા વર્ષના આગમનનું જશ્ન મનાવ્યું ન્યુઝીલેન્ડમાં સૌપ્રથમ થાય છે નવા વર્ષની ઉજવણી ન્યુઝીલેન્ડમાં નવ વર્ષ સૌથી પહેલા આવે છે ભારતમાં સાંજના 4:30 વાગે થાય ત્યારે ન્યુઝીલેન્ડની ઘડિયાળમાં રાતના 12 વાગે હોય છે ઓકલેન્ડના હાર્બર બ્રિજ પર 5 મિનિટની આતશબાજી સાથે નવા વર્ષનું સ્વાગત કરાયું અમદાવાદ શહેરમાં 31 ડિસેમ્બરને લઈ પોલીસ દ્વારા સઘન ચેકિંગ સિંધુભવન રોડના ટાઈમ સ્ક્વેર પાસે એસઓજી દ્વારા એન્ટી ડ્રગ્સ કીટથી તપાસ હાથ ધરી નશો કરી અને ફરતા યુવાધનને ઝડપી પાડવા અમદાવાદ શહેરમાં 31 ડિસેમ્બરને લઈ પોલીસ દ્વારા સઘન ચેકિંગ સિંધુભવન રોડના ટાઈમ્સ સ્ક્વેર ખાતે ચેકિંગ અમદાવાદના રિવરફ્રન્ટ સિંધુભવન એસજી હાઈવે પર ચેકિંગ કરાયું બ્રેથ એનાલાઇઝર અને ડોગ સ્પોટ દ્વારા પણ વાહનોની તપાસ કરવામાં આવી લોકો એકઠા થતા હોય તેવા વિસ્તારમાં ખાસ ચેકિંગ હાથ ધરાયું મોરબીમાં 31ની ઉજવણીને લઈ પોલીસનું કડક ચેકિંગ વિવિધ સ્થળોએ ચેકપોસ્ટ ઊભી કરવામાં આવી 300થી વધારે પોલીસ જવાનો અને અધિકારીઓ દ્વારા ચેકિંગ હાથ ધરવામાં આવ્યું જ્યારે થર્મલ ગનથી 31ની ઉજવણીને લઈ પોલીસનું સઘન ચેકિંગ વિવિધ સ્થળોએ ચેકપોસ્ટ ઊભી કરવામાં આવી 300થી વધુ પોલીસ જવાનો અને અધિકારીઓ દ્વારા ચેકિંગ રાજકોટ ધોરાજીમાં 31 ડિસેમ્બરને લઈ પોલીસનું સઘન ચેકિંગ બ્રેથ એનાલાઇઝર દ્વારા ચેકિંગ કરવામાં આવ્યું આ સાથે જ પોલીસ કર્મીઓ દ્વારા ટુ વ્હીલર અને ફોર વ્હીલર સહિતના વાહનોની તપાસ કરાઈ 31ની ઉજવણી અને નવા વર્ષ 2024ને વધાવવા દમણમાં ઉત્સાહનો માહોલ રંગીન લાઇટોથી શણગારેલી હોટલ અને રિસોર્ટ પ્રવાસીઓ માટે આકર્ષણનું કેન્દ્ર બન્યા નવા વર્ષની ઉજવણીને લઈ દમણમાં દિવાળી જેવો માહોલ રંગીન લાઇટોથી શણગારેલી હોટલ અને રિસોર્ટ પ્રવાસીઓ માટે આકર્ષણનું કેન્દ્ર બન્યા નવા વર્ષની ઉજવણીને લઈ દમણમાં દિવાળી જેવો માહોલ ઉજવણીને લઈ ડાંગના ગીરી મથક સાપુતારામાં પ્રવાસીઓનો ધસારો 2024ના સ્વાગત માટે દેશ વિદેશથી લોકો સાપુતારા પહોંચ્યા પ્રવાસીઓનો ધસારો વધતા સાપુતારાની તમામ હોટલો હાઉસફુલ 31ની ઉજવણીને લઈ દમણમાં પ્રવાસીઓનો ધસારો દમણના દરિયા કિનારે પર્યટકોની ભીડ જામી 2024ના સ્વાગત માટે દેશ વિદેશથી લોકો દમણ પહોંચ્યા પ્રવાસીઓનો ધસારો વધતા દમણની તમામ હોટલોમાં બુકિંગ ફૂલ થયા ને લઈ એકતાનગરમાં જશ્નનો માહોલ ડીજેના તાલે લોકો જુમ્યા હતા ડાન્સ પાર્ટી અને ગાલા ડિનરનું આયોજન 2023ને વિદાય આપવા માટે અને 2024ને આવકારવા માટે એસઓઈને દુલ્હનની જેમ શણગારવામાં આવી પ્રવાસીઓ માટે એસઓઈ બન્યું ખાસ આકર્ષણનું કેન્દ્ર 2024ને આવકારવા દીવમાં ઉમટ્યું માનવ મહેરામણ નવા વર્ષની ઉજવણીને લઈ અને લોકોનો ધસારો જોવા મળ્યો તો દીવ ખાતે પણ પ્રવાસીઓની ભારે ભીડ જોવા મળી હતી વર્ષ નવા વર્ષની ઉજવણીને લઈ અને તૈયારી જોવા મળી મહારાષ્ટ્રના થાણેમાં ચાલતી રેવ પાર્ટી પર ક્રાઇમ બ્રાન્ચને રેડ અવાવરૂ સ્થળે રેવ પાર્ટી ચાલી રહી હોવાથી બાતમી મળતા પોલીસે મોટી કાર્યવાહી કરી ઘટના સ્થળ પર નશાયુક્ત સામાન પણ જપ્ત કરાયો
क्राइम ब्रांच रेव पार्टी करता सौथी वधु लोकोने झड़पी पड़ा। नवा वर्ष पूर्वे चाली रही थी रेव पार्टी, पुलिसे रेड करी नशाखोरों ने रंगे हाथे झड़पी पड़ा था। तमाम नशाखोरों ने पुलिसे झड़पी पड़ा। अमदावाद में कोरोना ना नवा 21 पॉजिटिव केस नोंधाया। शोमेला सहित 21 लोग सहित कोरोनाग्रस्त थता एक्टिव केस संख्या 60 ने पार पहुंची। नवा नोंधायेला केस में 8 दर्दियों की ट्रावल हिस्ट्री, एक दर्दी हॉस्पिटल में दाखिल, 59 होम आइसोलेट। वर्ष 2024 ना पहुंची नवा नोंधायेला केस में 8 दर्दियों की ट्रावल हिस्ट्री, एक दर्दी हॉस्पिटल में दाखिल, 59 लोग होम आइसोलेट। वर्ष 2024 ना हवामान ने ले हवामान निष्णात अंबालाल पटेल ने आगाही। 2024 में ठंडी गर्मी वरसाद की स्थिति ने लई अनुमान व्यक्त करायु। 19 फेब्रुआरी थी गर्मी नो अहसास थवा लागशे, 13 मार्च थी गर्मी नो प्रारंभ थशे। गुजरात में 20 एप्रिल थी गर्मी जोर पकड़शे, 24 एप्रिल थी राज्य में आग जरती गर्मी पड़शे, 11 मे थी आग उगती गर्मी पड़शे, 15 जून सुधी गर्मी की असर रहेशे। 2024 में चौमासाने लई अंबालाल पटेल नू अनुमान, 8 जून थी पवन फूंकावानी शुरुआत थशे, गर्मी नो अहसास पण रहेशे, ज्यारे 24 एप्रिल थी दरिया में हलचल जोवा मळशे, वावाझोडू सक्रिय थता रहेशे। 2024 में विशिष्ट प्रकार नू हवामान रही शके, विशिष्ट हवामान नी विपरीत असरो जोवा मळी, 30 वर्षे आवता मजबूत अलनीनो नी असर रहेशे, अलनीनो ने कारणे आ स्थिति उद्भवी शके छे। ठंडी पड़ता द्वारका जिलाना खेडूतो चिंता में मुकाया छे। वादळयुक्त वादळछाया वातावरण जोवा मळ्युं हतुं, रवि पाक में नुकसानी नी भीती। जिल्ला में 1,65,000 हेक्टर में वावेतर। मांगरोल बणभा डूंगर विस्तार में आदिवासियों में रोष जोवा मळ्यो। डूंगर पर देवी देवताओं ने मूर्ति खंडित कराता आदिवासियों की लागणी दुखाई। अजाण्या लोकोए अंबाजी माता और बणभा दाता की प्रतिमा तोड़ी नाखी। वलसाड़ धरमपुर में दीपड़ा की दहशत, छेल्ला घणा दिवस थी दीपड़ा आंटाफेरा वधता ओझरपाड़ा में भयनो माहौल। मोड़ी रात्रे बे दीपड़ा कैमरा में कैद था, दीपड़ा नो वीडियो वायरल थता वन विभागे विस्तार में पांजरो गोठव्यो। महाराष्ट्र पालघर नजीक विक्रमगढ़ हाईवे पर अकस्मात सर्जायो, टेम्पर और बस वच्चे धड़ाका भेर टक्कर थी। अकस्मात में 2 बाळकों ना मौत निपजा, 15 थी वधु लोग घायल। गमकवार अकस्मात सीसीटीवी फूटेज सामे आव्या, पुलिसे तपास हाथ धरी। राजस्थान सीकर में ट्रिपल अकस्मात में 3 लोगों ना मौत, 2 ट्रक और कार वच्चे थे गमकवार अकस्मात में वाहनों कच्चर खाण बढ़ी गयो। घटना में अन्य 3 लोग घायल थता तमाम ने सारवार अर्थे खसेड़ाया। ऋषिकेश में प्री वेडिंग फोटोशूट दरमियान बनी घटना, नदी वच्चे पानी प्रवाह में युगल फसाता एसडीआरएफ की टीम द्वारा रेस्क्यू करायो। स्थानिक वहीवटी तंत्र की समयसर मदद मिलता बन्ने लोगों आबाद बचाव। कर्नाटक कोडागु में कोंग नदी 5 विद्यार्थी कोंग नदी में रेस्क्यू कर स्थानिक वहीवटी तंत्र की समयसर मदद मिलता बन्ने लोगों आभार दर्शा। देहरादून में पानी की केनाल में फसायेली गाय नु रेस्क्यू कराई, स्थानिकों की नजर फसायेली गाय पर पड़ता एसडीआरएफ ने जाण कराई थी। कलाकों की जहमत बाद एसडीआरएफ की टीमें गाय की सही सलामत बहार काटी। आसाम काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में गेंडा पर्यटकों पर हुमला प्रयास, जीप पाछळ गेंडो दौड़ो हतो, त्यारबाद एसडीआरएफ की टीमें करी मदद। उत्तर प्रदेश इटावा में महिला साथ निर्दयता की मारपीट, केटलाक दबंगों महिला ने चप्पल थी मार मारता होय तेवो वीडियो वायरल थयो। वीडियो सोशियल मीडिया में वायरल थता 3 लोग सामे गुनो दाखल। वलसाड़ना पाड़ी पास रोड पर तेलनी नदियों वही, 2 टेम्पो साम सामे अथड़ाता तेलना डब्बा भरी जती ट्रक पलटी थी। अकस्मात की घटना ने पगले रस्ता पर जहां जुओ त्या तेलनी नदियों वहती होय तेवा दृश्यो सामे आव्या। बनासकांठाना कांकरेज विस्तार में कंटेनर पलटी मार्यु, अकस्मात की घटना ने पगले रस्ता पर
तमाम सामान हतो ते विखेरायो हतो। पालनपुर थी मुंद्रा तरफ जता कंटेनर ने अकस्मात थयो। द्वारका में इस्कॉन गेट पास की दुकान में आग लगी। फ्रीज रिपेरिंग की दुकान में शोर्ट सर्किट की आग लगे अनुमान है। फायर फाइटर की मदद की आग पर काबू मेल पायो। दुकान में रहेलो सामान बड़ी निखार। केडाना कंजरी में थे पत्थरमारा वीडियो सामने आयो। घटना समय वीडियो सामने आता ज खुल्लेआम पत्थरमारो करता शख्सों जोवा मळ्या। अत्यार सुधी में घटना में 13 शख्सों की थई चूकी छे अटकायत। आड़ा संबंध की शंका युवक ने ढोर मार मारवामां आव्यो। तमाम दृश्यो सामे आव्या। युवक पर टू व्हीलर चढ़ावी अने मारवानो प्रयास करायो हतो। पुलिस ने अरजी में ड्राइवरोए कर्यो चक्काचार। अकस्मातना नवा कायदा मामले भावनगर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन नो विरोध। पुलिस ने हाजरी में ड्राइवरोए कर्यो चक्काजाम। ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने नवा नियम ने वखोड़िया। नवा नियम में ड्राइवर ने 10 वर्ष की सजा अने लाखों दंड की जोगवाई। कच्छ में बस पर पत्थरमारा मामले कार्यवाही धमधमाट। पुलिस सौथी वधु लोकोना टोळा सामे फरियाद नोंधी 18 शख्सों की अटकायत। कच्छमां बस पर पत्थरमारा मामले कार्यवाही धमधमाट जोवा मळ्यो हतो। नवागढ़ रखड़ता ढोरना अड़फेटे आव्या हता। आंखला युद्ध जामता वाहन चालक अटवाया। आणंद उमरेठ में रखड़ता श्वान आतंक। श्वान टोळाए 8 वर्ष बाळक पर हुमलो कर्यो। ट्यूशन थी परत फरता बाळक पर श्वाने हुमलो कर्यो। वेपारी की सतर्कता थी बाळकनो जीव बच्यो। रखड़ता श्वान आतंक विस्तार में जोवा मळ्यो। 8 वर्ष बाळक पर हुमलो। ट्यूशन थी फरता बाळक पर श्वाने हुमलो कर्यो हतो। गीर सोमनाथ में सूरत डिंडोली में 3 वर्षनी बाळकी पर श्वानो हुमलो। घर पासे रमी रहेली बाळकीने श्वाने बचकु भर्यो। बाळकी जाग्रत थता सारवार माटे सिविल होस्पिटल खसेडाई। श्वानो आतंक वधता लोकोमां रोष। गीर सोमनाथना आंकोलवाड़ी रसूलपेरा रोड पर गमकवार अकस्मात। बे बाइक सामसामे अथड़ाता बे लोकोना मौत। अन्य एक युवक गंभीर रीते घायल थता जूनागढ़ रिफर करायो। राजकोट धोराजी में टांकी पर पटकाता मजूर नो मौत। भूखी चोकड़ी पास नगरपालिका ने टांकी ने कामगिरी समय बनी दुर्घटना। कॉन्ट्रेक्टर ने बेदरकारी थी पर प्रांते युवक नो मौत थयानो आरोप। पाकिस्तान मरीने फरी भारतीय बोट नो अपहरण कर्यु। आईएमबीएल नजीक माछीमारी करता 9 मछीमारों सहित बोट नो अपहरण। अरवली मोडासा में 2 युवकों ने मिली थी तालिबानी सजा। प्रेम प्रकरण में युवती प्रेमी और पितराय भाई ने मार्यो मार। जारे कोमा माथी बाहर आया बाद युवकों कर्यो हतो खुलासो। गत दशहरा दिवसे मेघरज में बनी थी घटना। बने युवकों मारामारी करी फेंकी दीवाया था। राजकोट में बुटलेगर घर में जत्थो झड़पायो। लिस्टर बुटलेगरे घर में चोरखानु बनावी दारू जत्थो संताड़ो। एसएमसी दारूनो जत्थो कब्जे कर्यो। राजकोट में घर में चोरखानु बनावी अने दारू संताड़ो हतो। बुटलेगरों ने त्यां तपास करवामां आवे। एलसीबीए 300 बोटल दारूनो जत्थो झड़पी पाड्यो। तो सूर्य नमस्कार आज अभियान छे। नवा वर्षनी शुरुआत में आज सूर्यना पहला किरण साथे सूर्य नमस्कार अभियान गिनीस बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड में पण स्थान नोंधाशे। तो समग्र गुजरात में सूर्य नमस्कार अभियान की आज शुरुआत करवामां आवी। सीएम राज्य कक्षाना कार्यक्रम में हाजर रहा छे। अलग अलग स्थलों पर आयोजन करायुं छे। Oh,
आगळ नजर करिए मॉर्निंग अनराइट पर। राजकोटमां दारूनी हेराफेरी पर पोलीसनी बाज नजर, बुटलेगरना घरमांथी दारूनो जत्थो झड़पायो। संत कबीर रोड पर आवेला मकानमां चोरखानु बनावी संताड्यो हतो दारू। एलसीबीए 300 बोटल दारूनो जत्थो जप्त कर्यो। बुटलेगर पिता पुत्र फरार थता पोलीसे तपास हाथ धरी। जूनागढ़ मांगरोळमांथी बे हुक्काबार झड़पायो। एसओजीए 40,000 नो मुद्दामाल कब्जे कर्यो। पाननी दुकान में चालतु हतु हुक्काबार। आरोपी ने कोर्ट में रजू करी रिमांड मेळवानी तजवीज आंतरी। साबरकांठाना ईडर में स्टेट मॉनिटरिंग सेलना दरोडा। गुजरात में घुसाड़ातो विदेशी दारू नो जत्थो झड़पी पाड़वामां आव्यो। राजस्थान थी गुजरात में घुसाड़ातो 624 बोटल विदेशी दारू नो जत्थो झड़पी पाड़वामां आव्यो। एसएमसी की टीमें ईडर हाईवे पर स्विफ्ट कार साथ बे आरोपीओने झड़पी पाड्या। जूनागढ़ जिला खेडूतों साथे धिराणना नामे 6.21 करोड़ की छेतरपिंडी। भैंसाणी सहकारी मंडली प्रमुख मंत्री और बैंक मैनेजर सामे फरियाद। खेडूतों खाता में धिराण की वधु रकम मंजूर कर बारोबार उपाड़ी लीधी। पुलिस प्रमुख और मंत्री की करी धरपकड़।
सूरत क्राइम ब्रांचे खूंखार आरोपी ने झड़पी पाड्यो। दाड़ गरफोड़ चोरी सहित अनेक गुना में संडवायेल हतो। पोलीसे आरोपी की धरपकड़ करी। बोरबीमांथी गैरकायदे यूरिया खातरनो जत्थो झड़पायो। माळियामियाणा नजीक जीएसटी टीमनी तपासमां खुलासो। ट्रकमांथी 686 बोरी 50 किलोनो यूरिया खातरनो जत्थो मळी आव्यो। औद्योगिक हेतु माटे लई जवातुं हतुं यूरिया खातर। पोलीसे चार शख्सो सामे नोंधी पोलीस फरियाद। हेरा सिरप कांडमां वधु एक आरोपीनी धरपकड़। सिरप बनावनार योगेश सिंधीनो साळो करतो हतो मदद। पोलीसे योगेश सिंधीना साळानी करी हती धरपकड़। अमदावादना आपना नेता जीजे मेवाड़ा सामे कार्यवाही ना आदेश। अरवलीना मोडासा कोर्टे आप्या तपासना आदेश। करोड़ों रूपयानी अप्रमाणसर मिलकत अंगे तपास थशे। केडिला फार्मा मालिक राजीव मोदी सामे सोला हाईकोर्ट। पोलीस मथके गुनो दाखल। हाईकोर्टना आदेश बाद सोला पोलीसे त्रण कलम हेठळ फरियाद नोंधी। राजीव मोदी सामे विदेशी युवतीए करी हती फरियाद। अरवलीमां मित्र एज मित्रनी दीकरीनुं अपहरण करीने त्यारबाद तेना साथे दुष्कर्म आचर्यो। चार वर्षनी मासूमने बचका भरी नराधमे निपजावी हत्या। सूरतमां हीरा दलालना नामे छेतरपिंडी करनार नी धरपकड़। जीएसटी नंबरना नामे 15.17 करोड़ना बोगस बिलनुं ट्रांजेक्शन करावायुं। कतार गाममां हीरा दलाले पोताना नामे जीएसटी नंबर लई मित्रना भाईने आप्यो हतो। सुरेन्द्रनगर लोखंड सड़िया चोरी करती गैंग झड़पाई। गांधीनगर स्टेट मॉनिटरिंग सेल टीम की तपास में खुलासो थयो। टीम में तपास करता 2.65 करोड़ ना मुद्दा में साथ 12 लोगों ने झड़पी पड़ा। हजारों टन लोखंड सड़िया तेमज अंदाजे 7 ट्रक सहित मुद्दा में जप्त। अमदावाद में स्वास्थ्य संबंधी कारण थी अनेक लोगों दारू की परमिट मेळवी। सिविल होस्पिटल में छेल्ला 3 वर्ष में 12,000 लोगों मेळवी दारू की परमिट। 8,000 वेन्यू और 4,000 थी वधु नवा लोगों ने परमिट अपाई। तो मॉर्निंग 100 में अत्यारे बस आटलू ज। वधु समाचार माटे जोड़ायेला रहो न्यूज 18 गुजराती साथे। नमस्कार।